अस्सलाम वालेकुम। किसी भी आई गई लड़की के लिए तो आई गई लड़की नहीं है तेरे नाम लिखिए यार इनका तबलीगी जमात में आने के टाइम। नाम तुम्हारा हाफिज जी मुख्तियार हुसैन। मुख्तियार हुसैन। क्या महीने के लिए डालूं इन्हें? 2 महीने के टाइम। ना ना ना, 2 महीने के टाइम बहुत कम लगन के लिए। ये ना जिंदगी भर जमात में डाल देती हैं। चलो लिखो नाम। हाँ ना, तो ये ऐसी लूंडियाबाजी करेंगे। और हाफिज जी जमात में चलाओ।